हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ चिंकी और मैं फिर हाजिर हूँ अपने जादुई पिटारे के साथ। पूछो आज क्या पूछना चाहते हो। अच्छा चिंकी, फिर ये बताओ कि साउंड का आयाम क्या होता है। ये भी तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है। ध्वनि का आयाम यानी ध्वनि की तरंगे। ध्वनि कंपन से पैदा होता है, सबको पता है। तो जब ध्वनि कंपन करती है तो तरंगों से, जैसे ऐसे ऐसे ऐसे, जैसे लहर की तरह ध्वनि की तरंग होती है। तो ध्वनि तरंग की ऊंचाई का जो भी माप होता है वो ध्वनि का आयाम कहलाता है। यानी यह तरंगों की प्रबलता को भी बताता है। जितना ऊंचा आयाम होगा ध्वनि भी उतनी ज्यादा होगी। अगर ध्वनि की तरंग ऊंचाई कम होगी तो ध्वनि भी कम होगी। लेकिन अगर ध्वनि का आयाम जितना ऊंचा होगा ध्वनि उतनी ही ऊंची होगी। और ध्वनि के आयाम को हम डेसिबल में मापते हैं। और ध्वनि का आयाम भी जो होता है वो ध्वनि की प्रबलता को बढ़ाता है। और ध्वनि का आयाम फिर समय के साथ घटता जाता है। जैसे तरंगे लहरें ऊपर ऊंचे उड़ती है और फिर धीरे धीरे कम होती जाती है, वैसे ही ध्वनि का आयाम भी समय के साथ घटता जाता है। इसीलिए लंबे समय तक तेज या उच्च डेसिबल वाली आवाजों के संपर्क में रहने से सुनने की क्षमता को नुकसान पहुंच सकता है। तो समझ में आया ध्वनि का आयाम। फिर मैं चलती हूँ चिंकी अपने जवाबों के पिटारे के साथ। बाय बाय।